ये एक्स ब्लेड है, इसका गाड़ी स्मोकिंग कर रहा है। आइए दिखाते हैं गाड़ी। देख सकते हैं किलोमीटर। देख सकते हैं कितना धुआं है। अगर आपका भी होंडा का बाइक है और आप EW प्लस बनवाए हैं तो इंजन वारंटी में बनेगा, और आपका नहीं बना है तो आप बनवा लीजिए ताकि आपका इंजन कभी स्मोक करे तो इंजन फ्री में बन सके, क्योंकि 10,000 20,000 रुपया कोई नहीं चाहता है मेरा लग सके। इंजन वारंटी आपको 1,000-1,200 तक के अंदर में बन जाएगा, जो कि आपको देख सकते हैं। इंजन इसका पूरा हाफ इंजन बनेगा और आपका इंजन धुआं दे रहा है होंडा का गाड़ी, तो आप कमेंट में हमें ज़रूर पूछें क्या होगा इसका। जो कि देख सकते हैं सिलेंडर किट नया डलाएगा इसमें, और भाल्व भी नया डलाएगा। ये हेड जाएगा ग्राइंडिंग होने के लिए। तो ये वीडियो कल आपको हम फुल वीडियो अपलोड करेंगे, कितना खर्च लगा और क्या लगा, और आपका भी गाड़ी में कोई दिक्कत है तो कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें।